अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करना आप खैरियत से होंगे। अज मैं भाई हसन निवास बदरू को आया चक नंबर 3114 ते उन्होंने डेरे ते उस एक पीस बड़ा लिया है तुहाडे सामने वाड़ा है। तो भाई हसन साहब को पूछने भी ये तू कित्थों पीस लिया है, केड़ी जगह तू लिया, बड़ा खूबसूरत है। तो उस एक आफरी दे दी है जाए किसी लैना हो भी ये फार सेल है। तो भाई हसन निवास आओ वाड़ा चेक कराओ भाई मुँह खीरा है की है, कच्चा खीरा है। कच्चा खीरा है। हाँ जी, हाँ चेक कराओ। हाँ बच्चा हाली 1 साल 5 महीने का हो गया। 1 साल 5 महीने हो गया। तो दूसरा अपना वाड़ा केड़ी मंडी तो तुसा लिया? दुबेल तो दुबेल तू। कितने दिन हो गए तुहानू लियांदे नू? तकरीबन 1 हफ्ता हो गया। 1 हफ्ता हो गया। तो दिल नू अच्छा लगा है? पसंद आया है लिया। अच्छा तो टोर के भी खा। माशाल्लाह खूबसूरत है। तो भाई हसन निवास फार सेल करूँ तो वाड़ा लवण का है, जाए किसी बिरा लवण हो वो इस नंबर पर रबता कर सकता। जनाब अली वाड़े की कीमत ही तुहानू दस देने भी इस कीमत असा तुहानू देना है। तो इस तू कमो पेशी कोई माड़ी मोटी उसी मौके ते नहीं तो साडा फाइनल रेट यही है, साडा फाइनल रेट यही है। हाँ वाड़े दी तुस चेक कर सकते हो, टोर हर शय बहुत खूबसूरत है। बन परा बन भाई हसन निवास फाइनल जेड़ा ना जी प्यार मुहब्बत तुसा इस वीडियो में वेख के जेडे आवेंगे दोस्त उन्होंने वास्ते कितनी ऑफर है, यानी कि कितने का फाइनल तुसा दसो? फाइनल बोल तो 2 लाख रुपया पक्का, यानी कि 2 लाख। कमो पेशी यानी कि मौके ते हो सकती कोई हेठ उत्ते, यानी कि वीडियो में जेड़ा वेख के कमेंट करके दसे सी रबता कर सी फोन नंबर ते। फोन नंबर है साडा 0348 77 95 598। इस नंबर ते तुसा रबता करके आवना है। फाइनल भाई हसन निवास इस वाड़े की कीमत लाई है 2 लाख रुपया। कोई माड़ी मोटी कमी पेशी जनाब अली मौके ते की जा सकती, इस तो ज़्यादा नहीं की जा सकती। चेक कर सकते हो जनाब अली, जाए किसी लवना हो साडा नंबर है 0348 77 95 598 ते रबता कर के आ सकते हो। चक नंबर 3114 तहसील चीचावतनी ज़िला साहिवाल थाना शाहकोट बरस्ता इकबाल नगर रोड। ओके खुदा हाफिज़।